इस लोसो चित्र में क्या क्या तुमको लोगों को दिख रहा है? क्योंकि इसमें एक तो जानवर है और एक पक्षी है। आपको समय मिलता है अब बताना है आप लोगों को, देखकर ध्यान से कमेंट में बताएं। सही आंसर है कि इसमें एक खरगोश है और एक है चिड़ी, एक है बतख।